तो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब। आज की एक और नई वीडियो आ चुकी है हमारी एनसीसी की। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे .22 डीलक्स राइफल और .22 लॉन्ग राइफल। लॉन्ग राइफल नहीं बोलना पड़ता, सिर्फ .22 राइफल बोली जाती है। तो आज हम उन इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की बात करेंगे जो ए सर्टिफिकेट, बी सर्टिफिकेट और सी सर्टिफिकेट तीनों सर्टिफिकेट एग्जाम से पूछे जा सकते हैं। तो वैसे तो .22 डीलक्स और .22 राइफल के जो पार्ट्स के नाम हैं वो आपको दो तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। एक तो आपसे पूछ सकते हैं सीधे सीधे कि .22 राइफल की लंबाई कितनी होती है, चाहे लंबाई, कारगर रेंज, मजल वेलोसिटी कितनी होती है या इसकी, और इसके बारे में ऐसा कुछ पूछ सकते हैं पर्टिकुलर क्वेश्चन पे। ऐसा आ सकता है कि .22 डीलक्स राइफल की लंबाई कितनी होती है, .22 डीलक्स राइफल का वेट कितना होता है, एक एक क्वेश्चन आ सकता है। या फिर आपसे कह सकते हैं कि .22 डीलक्स राइफल के 5 पार्ट्स के नाम लिखो। तो वो इस वीडियो में नहीं है 5 पार्ट्स, पर 5 पार्ट्स मेरे ख्याल से आपको आते ही होंगे अगर आप अपने एनसीसी क्लास अटेंड करते हैं या नहीं भी करते हैं। तो 5 पार्ट्स अगर मैं आपको बोल के बता दूँ, आप इसे नोट कर लीजिएगा। एक तो सर बट प्लेट लिख लीजिए, बट लिख लीजिए, और एक मैगजीन, 4 साइड टिप, बैक साइड टिप, और कुछ भी लिख दीजिए, ट्रिगर लिख दीजिए, ये भी पार्ट्स में आता है। तो 5 पार्ट्स हो गए, बस इतना ही। और तो बढ़ते हैं अब अपने आज के टॉपिक पर। ऑल इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस फॉर .22 डीलक्स राइफल एंड .22 राइफल, लॉन्ग राइफल या .22 राइफल। तो पहली बात करते हैं हम .22 डीलक्स राइफल की। ऐसी दिखती है कुछ .22 डीलक्स। तो एक टॉपिक से एक बात है कि .22 डीलक्स राइफल और .22 लॉन्ग राइफल दोनों में बहुत ही कम अंतर होता है, पर ये दोनों अलग होती हैं। और जो एनसीसी के कैडेट्स होते हैं उन्हें .22 डीलक्स और .22 लॉन्ग राइफल से ही कराया जाता है। ये जो .22 डीलक्स होती है ये हल्की सी, इसका जो बट प्लेट होता है ये आप देख रहे हैं, अगर ये जो बट प्लेट है ये हल्का, देखिए आप दिख रहे होगा आपको, ये थोड़ा हल्का सा कर्व्ड है। पर जो लॉन्ग राइफल होती है वो एक तरह से बिल्कुल सीधा डंडा जैसा होता है, बिल्कुल सीधा, हल्का सा कर्व होता है पीछे से, पर ये थोड़ी ज़्यादा कर्व होती है। तो हम आगे उसके बारे में बात करेंगे। पहली बात आती है डीलक्स राइफल का वेट कितना है। तो 3.769 किलोग्राम। वैसे एनसीसी के पेपर्स में आउंस में लिखते हैं बच्चे, आउंसेस, पर आप किलोग्राम में लिखेंगे, कुछ गलत नहीं होने वाला। डीलक्स का वेट है ये। और पहली बात देखिए, आपको ये कुछ हार्ड नहीं होता। ए सर्टिफिकेट एग्जाम के लिए तो ये पक्का इनमें से क्वेश्चन कुछ भी पूछ सकते हैं। बी और सी में बहुत कम इसके क्वेश्चन आते हैं, एक एक नंबर में आते हैं इसके क्वेश्चन, बहुत कहीं भी आ सकते हैं वैसे तो अगर आपको थोड़ी सी 15-20 मिनट की मेहनत करने से एक नंबर भी मिल रहा है, वैसे तो इसके 2-3 क्वेश्चन आए जाते। ए सर्टिफिकेट में अगर आप दे रहे हो तो ज़रूर आपके 5-10 नंबर बना देगा ये। तो अगर आप थोड़ी सी मेहनत करके 5-10 नंबर अपने पा सकते हैं तो कोई बुरा सौदा नहीं है ये। तो और आसान भी है, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन भी नहीं होते, 5-6 होते हैं इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आते हैं। पहली बात है वेट, इसका मैंने आपको बता दिया 3.769 किलोग्राम। और सेकेंड है लेंथ इसकी 45 इंचेस, इसे 45 इंचेस ही बोलेंगे आप, मीटर वगैरह या किसी और में कन्वर्ट नहीं करेंगे। इफेक्टिव रेंज, जो इसकी कारगर रेंज होती है जिसमें बिल्कुल सीधी लगती है और अच्छी तरीके से लगती है, वो होती है 22 मीटर्स, 22 मीटर। और मैक्सिमम रेंज, एक .22 डीलक्स राइफल की मैक्सिमम रेंज कितनी होती है वो अगर आपसे पूछे तो आप बताएंगे 1554.48 मीटर। और ये तभी है जब आप इसे 33 डिग्री के एंगल पे चलाएं। मतलब ऐसे नहीं कि आप सीधे चलाएंगे तो ये बहुत कम हो जाएगा। अगर आप 33 डिग्री के एंगल पर चलाते हैं इसे तो ये 1554 आज तक की मैक्सिमम रेंज जो इसकी नापी गई है। कार्ट्रिज, जो कार्ट्रिज की इसकी होती है लंबाई 5.888 मिलीमीटर, बहुत छोटा होता है, मिलीमीटर होती है। जो कार्ट्रिज होती है जो बुलेट के ऊपर लगा होता है उसकी लंबाई बहुत छोटा होता है, तो मिलीमीटर में, इसलिए मिलीमीटर में लिखेंगे। इनमें जिसके ये यूनिट्स हैं इन पर गलती मत कीजिएगा। तो मजल वेलोसिटी इसकी है 822.96 मीटर पर सेकंड। तो मजल वेलोसिटी होती है इसकी 822.96 मीटर पर सेकंड। तो अगर आप सोच रहे हैं हिंदी में इसका कुछ अलग आएगा, कार्ट्रिज मैक्सिमम रेंज, मैक्सिमम रेंज तो कारगर रेंज होती है, कारगर जो इसकी रेंज होती है
ये इंग्लिश में ऐसा ही, हिंदी में भी ऐसा ही लिखा था, मजल वेलोसिटी को मजल वेलोसिटी ही लिखा था है। और रेट ऑफ फायर जो होता है इसका, रेट ऑफ फायर वो होता है 5 से 15 राउंड पर मिनट। वो डिपेंड करता है आपके जो गोली चला रहा है और गोली के ऊपर। रेट ऑफ फायर का 5 राउंड से 15 राउंड के बीच में होता है इसका, हर मिनट 5 से 15 राउंड आराम से लगा सकते हैं। अब बता दें .22 लॉन्ग राइफल की। तो जैसे मैंने आपको बताया था, ये थोड़ी बिल्कुल एक डंडे की तरह सीधी होती है लॉन्ग राइफल। आपने देखा होगा डिलक्स में हल्का यहाँ पे और कर्व है, वो और नीचे जाती है। पर ये जो होती है .22 लॉन्ग राइफल, ये ऐसी नहीं है, ये एक सीधी, बिल्कुल सीधी सी राइफल है, लंबी होती है। तो अब इसका वेट कितना है, 3.855 किलोग्राम इसका वेट। ये है लॉन्ग राइफल की बात कर रहा हूँ मैं। अब आती है लेंथ की, तो ये होती है 40 इंचेस, वो 45 थी, ये 40 इंचेस। इफेक्टिव रेंज की बात करें इसकी, तो ये 214.32 मीटर इफेक्टिव रेंज। और इसकी मैक्सिमम रेंज होती है 1828.8 मीटर मैक्सिमम रेंज। फीड सिस्टम मतलब इसके जो गोलियां में डलती हैं वो कैसे डलती है, 5 राउंड की क्लिप डल सकती है, या तो आप 5 राउंड की क्लिप डाल सकते हैं लगातार, फिर आप 5 बार गोलियां चला सकते हैं, या 1 राउंड हर बार मैनुअली आप 1 राउंड करके भी चला सकते हैं कि एक मारी फिर एक डाली, एक मारी, इस तरह भी। और अगर चाहें तो आपकी क्लिप आती है उसमें 5 राउंड भी चला सकते हैं। कार्ट्रिज इसकी लंबाई होती है 0.22 इंच में तो नहीं आप दीजिएगा, 5.588 मिलीमीटर में दीजिएगा। कार्ट्रिज तो बहुत छोटा होता है। मजल वेलोसिटी इसकी होती है 731.52 मीटर पर सेकेंड। तो आप इन क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा कि ये जो मैं बता रहा हूँ, ये वाले क्वेश्चंस ये हैं .22 लॉन्ग राइफल के, और जो वो थे क्वेश्चंस वो थे .22 डिलक्स राइफल के। तो इनमें आप कंफ्यूज ना हो, ये जो क्वेश्चंस के आंसर है, अगर आपके डिलक्स की पूछे वो आपको बताएगा कि डिलक्स की पूछ रहा है या फिर लॉन्ग राइफल की पूछ रहा है। तो .22 डिलक्स और .22 राइफल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की आज की ये वीडियो थी। तो आई होप यू लाइक द वीडियो, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर एनसीसी के रिलेटेड कोई और वीडियो चाहिए किसी और टॉपिक पे तो प्लीज़ बताइएगा। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है ए सर्टिफिकेट के अगर नज़रिए से देखा जाए, पर बी और सी सर्टिफिकेट में भी एक नंबर में पूछे जाते हैं। और ए सर्टिफिकेट में तो 5-10 नंबर के भी आ जाते हैं कि .22 डिलक्स राइफल के 10 पार्ट्स के नाम लिखो, और 10 नंबर में आ जाता है। आया हुआ भी है हमारे साथ, जब हमारा पेपर हुआ था तो वो आया था क्वेश्चन। तो ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, आप आधा घंटा अगर मेहनत करेंगे तो बड़े आराम से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। और आपके 10-15 नंबर ए सर्टिफिकेट एग्ज़ाम में, अभी में भी 5-10 नंबर पक्के हो जाएंगे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग द